तो गाइस अब देखना ये मॉडल बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। दोस्तों सबसे पहले हमारे पास एक पीवीसी पाइप होना चाहिए कुछ इस तरह से, जो इस मोटर के अंदर अच्छे तरीके से फिक्स हो जाए। तो कुछ इस तरह से गाइस इसके अंदर ये फिक्स होता है कुछ इस तरह से। तो इसको हम उठाकर इसके अंदर लगाने के बाद अच्छे से चिपका देंगे कुछ इस तरह से। तो इस उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैंने इस पर चिपका दिया है हेलीकॉप्टर का हेड को चिपका दिया कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर इसका हेलीकॉप्टर का जो टेल होता है यानी कि पूंछ होता है उसको हम लगा कुछ इस तरह से इसको चिपका देंगे। इस छोटा सा कलम का नेट है तो इसको हम सुपर ग्लू के साथ से ही चिपका देंगे। दोस्तों यहाँ पर मैंने हेलीकॉप्टर को बना दिया है इसका बॉडी को। उसके बाद गाइस हम इसका स्टैंड बना देते हैं जिस पे इसका पैर होता है खड़ा होने के लिए। तो इसको भी बनाने के लिए काफ़ी सिंपल है, यहाँ पर हम इसको लगा कर चिपका देंगे।